नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का अपने इस YouTube चैनल में स्वागत है। मैं रामानंद आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। इस क्लास में हम लोग एसएससी और रेलवे के लिए मैथ क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। और अभी तक इस क्लास में हम लोगों ने नंबर सिस्टम संख्या पद्धति का टाइप 1 देखा है और आज इस क्लास में हम लोग उसी चैप्टर का टाइप 2 देखेंगे। अभी तक इस क्लास में हम लोगों ने 1 से 27 तक के क्वेश्चन को सॉल्व किया है। अभी तक इस क्लास में हम लोगों ने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं? 1 से 27 तक के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और आज इस क्लास में क्वेश्चन नंबर 28 टाइप 2 से देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन देखेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ कि गुणनफल कि 658 गुणे 539 गुणे 476 गुणे 312 में इकाई का अंक क्या है। इस प्रकार के क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं कि जब भी किसी संख्या में इकाई का अंक पूछता है, इस प्रकार से गुणनफल में इकाई का अंक पूछता है, तो हम लोग क्या करते हैं, पूरी संख्याओं का मल्टीप्लाई नहीं किया जाता है। पूरी संख्याओं का हम लोग क्या करते हैं, गुणा नहीं करते हैं, बल्कि जो इन संख्याओं का इकाई का अंक होता है, जैसे यहाँ पे 658 में इकाई का अंक क्या है, 8 है। इसी प्रकार 539 में इकाई का अंक क्या है, 9 है। इसी प्रकार देखें तो 476 में इकाई का अंक क्या है, 6 है। उसी तरह 312 में इकाई का अंक क्या है, 2 है। तो इस प्रकार के सीरीज में यदि इकाई का अंक पूछे तो हम लोग क्या करते हैं कि जो संख्याएं दी रहती हैं, जो संख्याएं मल्टीप्लाई के रूप में दी रहती हैं, उनमें जो इकाई के अंक होते हैं उसका हम लोग क्या करते हैं, आपस में गुणा कर लेते हैं। जैसे यहाँ क्या दिया हुआ है, 8, फिर उसी प्रकार गुणे क्या हो जाएगा, 9, फिर उसी प्रकार क्या हो जाएगा, गुणे 6, और फिर उसी प्रकार गुणे क्या हो जाएगा, 2। इस प्रकार के क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं कि पूरी संख्याओं का गुणा नहीं किया जाता है, बल्कि जो संख्याएं दी रहती हैं उनके इकाई के अंकों का हम लोग क्या करते हैं, गुणा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे, इसमें गुणा करेंगे तो 9 8 72 आएगा। तो 72 में इकाई का अंक क्या हो गया, 9 गुणे 8 करेंगे तो 9 8 क्या होता है, 72। तो 72 में इकाई का अंक क्या हो गया, 2 हो गया। 72 क्या हो गया, जैसे इस प्रकार से 72 है तो 72 में इकाई का अंक क्या हो गया, 2 हो गया। तो इस प्रकार से क्या लिख लेंगे, 2, फिर गुणे। यहाँ पे 6 दूनी 12, 6 दूनी 12, तो 12 में इकाई का अंक क्या हो गया, 2 हो गया। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या लिख लेंगे, 2। इस प्रकार से 2 गुणे 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 4। इस प्रकार से 2 गुणे 2 करेंगे तो क्या आ जाएगा, 4। इस प्रकार इस संख्या में इकाई का मान क्या हो जाएगा, इस प्रकार इस संख्या में इकाई का मान क्या हो जाएगा, 4। इस प्रकार से इस संख्या में इकाई का मान क्या हो जाएगा, 4। तो इस प्रकार के गुणनफल में जब इस संख्याओं में इकाई का मान पूछे, गुणन में से इकाई का मान पूछे, तो हम लोग क्या करते हैं कि जो संख्याएं दी रहती हैं उसके इकाई के अंकों का हम लोग क्या करते हैं, आपस में गुणा कर लेते हैं। और जो इकाई का अंक प्राप्त होता है वही इसका क्या हो जाता है, पूरे गुणनफल के इकाई का अंक हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अब अगला क्वेश्चन इसमें देखेंगे। क्वेश्चन सेम उसी प्रकार से दिया हुआ, गुणनफल क्या दिया हुआ, 622, फिर उसके बाद क्या दिया हुआ, 634, उसके बाद दिया हुआ 974, उसके बाद क्या दिया हुआ, 536, और फिर उसके बाद क्या दिया हुआ, 791 में पूछ रहा है इकाई का अंक क्या होगा। इन संख्याओं में पूछ रहा है इकाई का अंक क्या होगा। तो सेम उसी प्रकार से क्या करेंगे कि जैसे 622 में इकाई का अंक क्या है, 2। 622 में इकाई का अंक क्या है, 2, गुणे फिर क्या हो जाएगा, 634 में इकाई का अंक क्या है, 4। 634 में इकाई का अंक क्या है, 4। फिर इसी प्रकार गुणे, इस प्रकार देखेंगे 974 में भी इकाई का अंक क्या है, 4। फिर इसी प्रकार आगे देखेंगे लेंगे कि 536 में इकाई का अंक क्या है, 6। इसी प्रकार आगे देखेंगे तो 791 में इकाई का अंक क्या है, 1 है। अब यहाँ पे क्या गया, 2 गुणे 4 गुणे 4 गुणे 6 गुणे 6। अब इसका क्या करेंगे, आपस में गुणा कर देंगे। तो यहाँ पे देखेंगे 4 दूनी क्या हो जाएगा, 8। फिर यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, 6 चौका 24, 24, इस 6 चौका क्या आ गया, 24। तो 24 में इकाई का अंक क्या हो गया, 4। 6 चौका 24 यहाँ पे करेंगे, 6 चौका 24, तो 24 में इकाई का अंक क्या हो जाएगा, 4। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, 4, फिर गुणे 1, फिर गुणे क्या हो जाएगा, 1। फिर इसी प्रकार देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इसमें गुणा करेंगे। 8 चौका क्या होता है, 32, 8 चौका क्या होता है, 32। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 32। तो 32 में इकाई का अंक क्या हो जाएगा, 2। तो इस प्रकार से यहाँ पे इसके इकाई का मान क्या आ जाएगा, 2। इस प्रकार से इसमें यहाँ पे इकाई का मान क्या आ जाएगा, 2। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन 4। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन 4, 2। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं कि जो इनके इकाई का अंक रहता है उसका हम लोग सिर्फ आपस में गुणा कर लेते हैं, और ये गुणा करने के बाद जो संख्याओं में इकाई का मान प्राप्त होता है वही इसका क्या हो जाता है, इकाई का मान आ जाता है। जैसे इस प्रकार के क्वेश्चन में, जैसे अब यहाँ पे गुणे को आसान करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जैसे 4 चौका 16 यहाँ पे देख लेंगे। जैसे यहाँ पे 6 चौका 24 आ गया, तो 24 को 4 ही लिखेंगे, क्योंकि 24 लिखेंगे फिर गुणा करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, कैलकुलेटिव हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, जब इकाई का मान ज्ञात करना रहता है तो हम सिर्फ इकाई के अंकों को ही लिखते हैं। आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
आगे सेम इसी प्रकार से दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर, यहाँ पे भी देखेंगे। यहाँ पे 34 51 के पावर क्या दिया हुआ है 51, अगुड़े 531 के पावर क्या दिया हुआ है 43 में इकाई का अंक क्या करना है, में इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं कि जब भी संख्याओं में इकाई का मान 1 हो, और यहाँ पे भी देखें संख्याओं में इकाई का मान 1 हो और उसके घाते कुछ भी हो, हमेशा इकाई का मान क्या होगा 1 ही आएगा, हमेशा इकाई का मान क्या होगा 1 ही प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से इसमें इकाई का मान क्या हो जाएगा 1 अगुड़े 1, इस प्रकार से देखेंगे तो क्या आ जाएगा 1, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3। जब भी देखते हैं कि अगर किसी भी संख्या में इकाई का मान 1 दिया हुआ हो और उसकी घाते कुछ भी हो, उसमें इकाई का मान हमेशा क्या आएगा 1 ही आएगा, उसमें इकाई का मान क्या आएगा 1 ही आएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे इकाई का मान क्या आ जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सेम इसी प्रकार से दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन सेम इसी प्रकार से जो दिया हुआ क्वेश्चन नंबर 31 देखेंगे। तो यहाँ क्या दिया हुआ है कि 45 23 के पावर क्या दिया है 1632, गुड़े यहाँ पे दिया हुआ 22 24 गुड़े उसके पावर क्या दिया हुआ 16 32, फिर उसी प्रकार 32 25 और उसके पावर क्या दिया हुआ है 16 32 में पूछ रहा है इकाई का अंक क्या होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग करने के लिए क्या करते हैं कि जो ये यहाँ पे घाते दी रहती हैं उसमें क्या कर सकते हैं 4 से भाग दे देते हैं, और फिर भाग तब तक देते हैं कि जब तक उसमें शेषफल क्या होगा 4 से कम न प्राप्त हो जाए, या तो 0 प्राप्त हो या 4 से कम प्राप्त हो। तो जो शेषफल प्राप्त होता है उसी को यहाँ पे क्या कर सकते हैं घात के रूप में लिख देते हैं। तो इस प्रकार से इन संख्याओं का क्या कर दिया जाता है इकाई का अंक ज्ञात किया जाता है। लेकिन हम लोग इसमें एक चीज़ और ध्यान देंगे, जब भी किसी संख्या में क्या होता है कि इकाई में यहाँ क्या हुआ 5 दिया हुआ हो और किसी 5 का किसी सम संख्या से यदि गुणा हुआ होता हो तो उसमें हमेशा इकाई का मान क्या आता है 0 आता है। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे यहाँ पे 45 23 गुड़े 22 24 और गुड़े 32 25, तो यहाँ पे देखेंगे इकाई का मान क्या है 5 है और यहाँ पे इकाई का मान क्या है 4 है। तो जब भी क्या होता है कि 5 का किसी भी सम संख्या में गुणा होता है, 5 का किसी भी सम संख्या में गुणा होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 में किसी भी संख्या सम संख्या में गुणा होता है तो उसका क्या मान आता है 0 आता है। 5 में का किसी भी सम संख्या में जब भी गुणा होता है तो उसमें इकाई का मान क्या आता है क्या आता है 0 आता है। तो यहाँ पे इसकी घाते कुछ भी हो लेकिन 5 का गुणा हो और सम संख्या का गुणा हो तो हमेशा उसमें इकाई का मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा। इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकंड 0। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि हमें दिख जाए कि उसमें क्या हो रहा है कि 5 या किसी भी सम संख्या में गुणा हो रहा है तो उसमें हम डायरेक्ट मान लेंगे कि इकाई का मान क्या होगा 0 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन सेम इसी प्रकार से दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन सेम इसी प्रकार से दिया हुआ क्या दिया हुआ 213 के पावर 6 का अंतिम अंक ज्ञात कीजिए। यानी अंतिम अंक का मतलब हो गया कि इकाई का अंक क्या करना है ज्ञात करना, इकाई का अंक क्या करना है तो ज्ञात करना। इस प्रकार के क्वेश्चन में देखेंगे यहाँ पे 3 के पावर 6 दिया हुआ है। तो हम बताए थे कि जब भी क्या होता है घाते 4 से बड़ी होती हैं तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि उसमें जैसे ये घाते 4 से बड़ी है तो इसमें क्या करेंगे 4 से डिवाइड कर देंगे। तो 4 से डिवाइड करेंगे तो इसमें शेषफल कितना आ जाएगा 2। जैसे इसी प्रकार 4 से 6 में जब भाग देंगे तो 4 एकम 4 करेंगे तो यहाँ पे शेषफल क्या आ गया 2। तब यहाँ पे जो 213 लिखा है, यहाँ पे जो 213 लिखा है यहाँ पे इसकी घाते क्या लिख लेंगे 2 लिख लेंगे। यहाँ पे इसकी घाते क्या लिख लेंगे 2 लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे इकाई का मान क्या है 3 है तो 3 का स्क्वायर करेंगे तो 3 का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा 3 तरीके 9। 3 का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा 9, यानी इसमें इकाई का मान क्या हो जाएगा 9, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 4। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 4। तो इस प्रकार से यदि उसकी घाते कुछ भी हो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं 4 से भाग दे देंगे, जो उसका शेषफल आता है वो उसमें क्या होता है संख्याओं में बार के रूप में लिख देते हैं। फिर जो संख्या होती है उसका हम लोग क्या करते हैं कि वर्ग या घन या जो जितनी भी घातें आती है उस प्रकार से उसको हम लोग क्या करते हैं गुणनफल निकाल लेते हैं। तो जो वैल्यू आती है वही उसका क्या हो जाता है इकाई का मान आ जाता है। तो इसमें इकाई का मान क्या हो जाएगा 9। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अगला क्वेश्चन सेम इसी आधार पे देखेंगे। अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है क्वेश्चन, अब यहाँ पे हम लोग टाइप 3 देखेंगे। अब इसमें हम लोग क्या देखेंगे टाइप 3 देखेंगे। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 33 दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 33 में देखेंगे, इसमें दिया हुआ कि 156 के सभी गुणनखंडों का योग क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि 156 जो है इसके सभी गुणनखंडों का योग क्या होगा। तो पहले 156 का हम लोग क्या करेंगे गुणनखंड निकालेंगे। पहले 156 का गुणनखंड निकालेंगे तो इसको डिवाइड करके देखेंगे। तो पहले किससे देखेंगे 2 से भाग देंगे तो यहाँ पे देखेंगे क्या हो जाएगा, यानी पे 7 दूनी 14 8 दूनी 16, यानी कि आप यहाँ कितना आ गया 78। फिर 2 से इसको देखेंगे तो कितना हो जाएगा 3 दूनी देखेंगे तो क्या हो जाएगा
3 दूनी 6 और 9 दूनी 18, क्या हो गया 39 आ गया। अब यहाँ पे 3 से करेंगे तो देखेंगे क्या होगा, 13 तियाँ क्या होता है 39, 13 तियाँ क्या होता है 39। फिर यहाँ से आगे देखेंगे, फिर यहाँ पे आगे करेंगे, फिर 13 से करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 1, फिर यहाँ से 13 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 1। अब क्वेश्चन कर रहा है कि 156 जो है इसके सभी गुणनखंडों का क्या करना है, योग ज्ञात करना है। 156 जो दिया हुआ है इसके सभी गुणनखंडों का क्या करना है, योग ज्ञात करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यानी यहाँ पे इसके गुणनखंड क्या हो जाएंगे, उसके गुणनखंड हो जाएंगे 2 के पावर 2, फिर क्या हो जाएगा 3 और गुणे क्या हो जाएगा 13। इसके गुणनखंड क्या गए 2 के पावर 2 गुणे 3 और गुणे क्या हो गए 13। अब इसका क्या करना है कि योगफल ज्ञात करना है। तो यहाँ से हम डायरेक्ट इसका योगफल यदि निकालें तो हम लोगों को क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू गलत आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे यदि हम 2 दूनी 4 और 13 और यहाँ पे 3 और 13 को ऐड करेंगे तो इसका गुणनखंड सही तरीके से नहीं आएगा। तो इसका गुणनखंड के योग ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं 2 के पावर 0, फिर यहाँ पे प्लस क्या हो जाएगा 2 के पावर 1 और फिर क्या हो जाएगा, फिर यहाँ पे प्लस क्या हो जाएगा 2 के पावर 2, यानी इसके यहाँ पे क्या हो गया देखेंगे तो क्या हो गया 2 के पावर 0 प्लस 2 के पावर 1 प्लस 2 के पावर 2, इसका गुणनखंड, फिर प्लस यहाँ पे फिर क्या करेंगे प्लस, फिर इसी प्रकार 3 के पावर 0 अब प्लस क्या हो जाएगा 3 के पावर 0 और फिर प्लस क्या हो जाएगा 3 के पावर 1, फिर इसी प्रकार फिर प्लस क्या हो जाएगा 13 के पावर 0 अब प्लस क्या हो जाएगा 13, फिर 13 के पावर 0 अब प्लस क्या हो जाएगा 13। अब यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से, यहाँ पे किसी भी संख्या के पास किसी भी संख्या के घाते यदि 0 होता है तो उसका मान क्या होता है 1 होता है। किसी भी संख्या के घाते 0 होता है तो उसका मान हमेशा क्या होता है 1 होता है। प्लस यहाँ पे 2 के पावर 1 है तो इसका मान क्या हो जाएगा 2, और प्लस यहाँ पे 2 के पावर 2 है तो इसका मान क्या हो जाएगा 4। सेम इसी प्रकार से देखेंगे 3 के पावर 0 है तो इसका मान क्या हो जाएगा 1 प्लस 3। इसी प्रकार देखेंगे 13 के पास क्या है 0 है तो यहाँ क्या हो जाएगा प्लस 1 और प्लस क्या हो जाएगा 13, फिर प्लस क्या हो जाएगा 13। अब यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे हम लोग ध्यान देंगे, यहाँ पे जो दिया हुआ है यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गई, यहाँ पे गुणे का चिन्ह नहीं रहेगा, यहाँ पे गलत हो गया है, यहाँ पे प्लस नहीं रहेगा बल्कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा गुणे, यहाँ पे क्या होगा गुणे, यहाँ पे प्लस का चिन्ह नहीं रहेगा। यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो गई है तो इसको हम लोग क्या करेंगे सही कर लेंगे, ये इसको क्या करेंगे सही कर लेंगे। अब इस प्रकार से, अब यहाँ पे क्या हो गया इस प्रकार से देख लेंगे गुणे, इसके सभी गुणनखंडों का क्या करना है योग ज्ञात करना है। तो इस प्रकार से देखेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे 4 2 6 1 क्या हो जाएगा 4 2 6 1 7, 4 2 6 1 7 गुणे क्या हो जाएगा 3 1 क्या हो जाएगा 4 और गुणे यहाँ पे 13 1 क्या हो जाएगा 14, 13 क्या हो जाएगा 14, 13 1 क्या हो जाएगा 14। इस प्रकार से इसका गुणा कर यहाँ पे क्या हो गया, अब यहाँ पे क्या हो गया 7 गुणे 4 गुणे 14। इस प्रकार से इसका गुणा करेंगे तो आगे क्या हो जाएगा 7 गुणे, तो यहाँ पे करेंगे 14 चौका क्या हो जाएगा 56, क्या हो गया 56। अब यहाँ पे इसका गुणा करके देखेंगे, इसका गुणा करेंगे तो इसका गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे इसका करेंगे तो क्या हो जाएगा 6 यहाँ पे देखेंगे 6 7 42 यानी 2, यानी इसका गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 392, यानी इसकी वैल्यू कितनी आ गई 392, इसकी वैल्यू कितनी आ गई 392। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में जब भी क्या कहता है कि इसके सभी गुणनखंडों का क्या करना है योग ज्ञात करना है, इसके जितने भी गुणनखंड है उसका क्या करना है योग ज्ञात करना है। तो इसके कितने गुणनखंड हुए, यहाँ पे एक गुणनखंड हुआ, यहाँ पे एक हुआ और यहाँ पे एक हुआ। तब इसके गुणनखंडों का हम लोग क्या कर सकते हैं पहले योग निकालेंगे। तो जैसे 2 के जो गुणनखंड है इसका योग निकालेंगे तो 2 के पावर 0 प्लस 1, फिर 2 के पावर, फिर यहाँ पे फिर गुणे 3 के पावर 0 प्लस 3 के पावर 1, फिर यहाँ पे इस प्रकार से इसका योगफल निकाल कर फिर इसका क्या कर देंगे, जो इसके गुणनफल का योग आया उसका हम लोग गुणा कर देंगे। तो यही इसके क्या हो जाएगा गुणनखंडों का योग हो जाएगा, यही इसके गुणनखंडों का क्या हो जाएगा योग हो जाएगा। तो यानी इसका सही आंसर कितना हो जाएगा 392, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 392। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन
अब इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर 34 में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 34 में दिया हुआ है कि 1156 के गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी। इसमें क्या दिया हुआ है कि जो 1156 है इसके गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या करते हैं, जैसे 1156 दिया हुआ है तो पहले तो क्या करेंगे, इसका गुणनखंड निकाल लेंगे। पहले क्या करेंगे, इसका गुणनखंड निकालेंगे। तो इसका गुणनखंड निकालने के लिए पहले क्या करेंगे, 2 से भाग देंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा 5 दूनी 10, यहाँ पे क्या हो गया 7 दूनी 14 और 8 दूनी क्या हो गया 16। कितना आया 578। फिर इसको 2 से भाग करेंगे, फिर 2 से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखेंगे 2 दूनी 4, फिर यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे 8 दूनी 16 और फिर यहाँ पे देखेंगे 9 दूनी 18। अब देखेंगे 289 क्या होता है, किससे विभाजित होता है। तो 289 क्या है 17 का वर्ग है। 289 क्या है 17 का वर्ग है। तो इसको देखेंगे 17 से कटेंगे तो कितना आ जाएगा 17 आ जाएगा। फिर इसको 17 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 17 आ जाएगा, 1 आ जाएगा। फिर क्या आ जाएगा 1 आ गया, यानी इसका गुणनखंड कितना हो गया 2 के पावर 2 और गुणे क्या हो गया 17 के पावर 2। 2 के पावर 2 गुणे 17 के पावर क्या हो गया 2। अब इसमें कह रहा है कि 1156 के गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी। तो इसमें इसके गुणनखंडों की कुल संख्या क्या हो जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे इसके गुणनखंडों की कुल संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे इसकी घातें कितनी है 2 है, इसकी घातें कितनी है 2 है। तो क्या हो जाएगा 2, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस और क्या हो जाएगा 1, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे इसके गुणनखंड कितने हो जाएंगे। इसके गुणनखंड जब करेंगे क्या हो जाएगा 1, यहाँ पे इसके गुणनखंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, जब 2 के पावर 2 का गुणनखंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो 2 के पावर 0 और फिर यहाँ पे क्या करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा प्लस 2 के पावर क्या हो जाएगा 2 के पावर 1 और फिर क्या हो जाएगा 2 के पावर 2। तो इस प्रकार से इसका गुणनखंड करेंगे तो इसके गुणनखंडों की संख्या क्या आ जाएगी 3। तो इसके गुणनखंडों की संख्या अलग अलग निकालने के बजाय क्या हो जाएगा, जो उसकी घातें दी रहती है वे अब प्लस क्या कर देते हैं 1, फिर यहाँ पे गुणे क्या हो जाएगा। फिर इसी प्रकार से 17 में भी दिया हो जाएगा, दिया है तो क्या हो जाएगा 2 की घातें 2 दिया हुआ तो 2 और प्लस 1 और यहाँ पे क्या कर देंगे इस प्रकार से गुणा कर देंगे तो 2 + 1 क्या हो जाएगा 3 और फिर गुणे 2 + 1 क्या हो जाएगा 3। इस प्रकार से कितना आ गया 9। इस प्रकार से कितना आ गया 9। इसके गुणनखंडों की संख्या कितनी आ गई 9। तो इस प्रकार से इसके गुणनखंडों की संख्या कितनी आ गई 9। तो यहाँ पे हम लोग इस प्रकार के क्वेश्चनों को हम लोग क्या करेंगे ध्यान से देखेंगे। तो क्वेश्चन क्या होते हैं कि देखने में क्या होते हैं बहुत आसान भी दिखते हैं, बहुत कठिन भी दिखते हैं, लेकिन सॉल्व करने में प्रॉब्लमें आ जाती हैं जब हमें उसका नियम पता ना हो। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में जब भी 1156 दिया हुआ तो इसके गुणनखंडों की कुल संख्या, जब गुणनखंडों की कुल संख्या पूछा है तो जैसे जिस प्रकार से इसका हम गुणनखंड निकालते हैं तो 2 के पावर क्या आता है 2 और गुणे 17 के पावर क्या आता है 2। तो अब यहाँ पे यदि हम लोग गुणनखंडों की संख्या 2 देख लें या किसी प्रकार से 4 मान लें तो ये क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा, क्योंकि जैसे ये 2 है ना तो 2 अपने आप में भी गुणनखंड है। तो क्या है 2 के पावर 0 प्लस 2 के पावर 1 और प्लस 2 के पावर 3 क्या है 2 के पावर 2। इस प्रकार से ये क्या है अपने आप में ही खुद गुणनखंड है। फिर इसी प्रकार से इसका भी देखेंगे तो यहाँ पे 17 के पावर 0 और 17 के पावर यहाँ पे 1 और प्लस 17 के पावर 2। इस प्रकार से ये भी क्या है अपने आप में एक गुणनखंड है। तो इस प्रकार से इन संख्याओं का जब भी हम गुणनखंड पूछे, संख्याओं का गुणनखंड पूछे तो क्या हो जाएगा 3 और गुणे 3। तो इस प्रकार से क्या आ जाएगा 3 तरीके 9, यानी इसके गुणनखंडों की संख्या क्या हो जाएगी 9। तो इस प्रकार से इसके गुणनखंडों की संख्या कितनी आ गई 9। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो इसकी घातें दी रहती हैं प्लस 1 कर लेते हैं, फिर जो घातें दी रहती है प्लस 1 कर लेते हैं, उसका गुणा कर देते हैं तो जो वैल्यू आती है वही इसको क्या हो जाती है गुणनखंडों की संख्या, यानी इसके गुणनखंडों की संख्या कितनी आ जाएगी 9। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन। अब देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 35 दिया हुआ कि 729 के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है कि 729 है कि कितने गुणनखंड ऐसे हैं जो पूर्ण वर्ग हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को भी सेम उसी प्रकार से सॉल्व करेंगे। जैसे 729 है तो इसका पहले क्या करेंगे गुणनखंड निकालेंगे। 729 का क्या करेंगे गुणनखंड निकालेंगे। तो ये 2 से तो कटेगा नहीं, यहाँ पे 729 यहाँ 9 दिया है 2 से कटेगा नहीं, 3 से इसको डिवाइड करेंगे देखेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा 3 दूनी 6, 3 दूनी क्या होता है 6, 1 हुआ, यहाँ पे क्या हो गया 4 तिहाई 12 और फिर क्या हो गया 3 तरीके 9, यानी क्या आ गया 243। फिर इसको 3 से डिवाइड करेंगे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है 8 तरीके क्या होता है 24, 8 तरीके क्या होता है 24 और 3 एकम क्या हो गया 3 81, यानी क्या आ गया 81। फिर 3 को देखेंगे इसी प्रकार से डिवाइड करेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे 27 का 3 में 27 3 क्या होता है 81, 9 3 27
तो यहाँ पे करेंगे तो क्या आ जाएगा 27, यहाँ पे क्या आ जाएगा 27। फिर इसका 3 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे 9 3 क्या होता है 27। फिर इसी प्रकार करेंगे तो क्या आ जाएगा, या इसी प्रकार करेंगे तो क्या आ जाएगा 3। फिर इसी प्रकार करेंगे तो 3, तो यानी यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आ गई 2। अब इसमें कह रहा है कि 729 के कितने गुणनखंड वर्ग में है, तो वर्ग का मतलब होता है स्क्वायर रूप में, कितने गुणनखंड स्क्वायर रूप में है। तो यहाँ पे देखेंगे दो संख्या मिलकर एक स्क्वायर रूट हो गया, यहाँ पे एक स्क्वायर हो गया और यहाँ पे एक स्क्वायर होगा। तो इस प्रकार से इसको क्या लिख सकते हैं 3 का स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं 3 का स्क्वायर, फिर क्या हो जाएगा गुणे 3 का स्क्वायर गुणे 3 का स्क्वायर। तो इस प्रकार से इसमें कितने स्क्वायर हैं, कितने वर्ग हैं, तो कितने हो गए 1 2 3। इस प्रकार से इसमें कितने स्क्वायर हो गए 3 स्क्वायर हो गए, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी 729 में कितने स्क्वायर होंगे तो 3 स्क्वायर होंगे। 729 में कितने स्क्वायर होंगे 3 स्क्वायर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 36 इसमें दिया हुआ है कि 8 के पावर 10 गुणे 9 के पावर 7 और गुणे 7 के पावर 8 के गुणनफल में कुल क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड क्या करना है कि ज्ञात करना है। यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ कि 8 के पावर 10 गुणे 9 के पावर 7 गुणे 7 के पावर 8 के गुणनफल में कुल क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों में क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे क्या दिया हुआ है 8 के पावर 10 और फिर यहाँ पे गुणे क्या दिया हुआ 9 के पावर 7 और फिर यहाँ पे क्या दिया हुआ 7 के पावर 8। इस प्रकार से दिया हुआ है। तो यदि जब इसका अभाज्य गुणनखंड निकालना हो तो जैसे 8 भी है अपने आप में क्या है 8, यहाँ पे देखें तो 8 भी क्या है 2 का क्यूब है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 2 का क्यूब, और यहाँ पे क्या हो जाएगा 2 का क्यूब और घाते क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसको 1 मिनट, 2 का क्यूब, अब पूरे के घाते क्या लिख सकते हैं 10। फिर गुणे इसी प्रकार से यहाँ पे देखें कि 9 जो दिया हुआ है ये भी क्या है 3 का स्क्वायर है, तो इसको क्या लिख सकते हैं 3 का स्क्वायर और गुणे क्या होता है 7। 3 का स्क्वायर की पावर क्या हो जाएगा 7 और फिर गुणे क्या हो जाएगा 7 किसी का स्क्वायर नहीं है तो गुणे क्या हो जाएगा 8। अब आगे इसमें देखेंगे यहाँ पे क्या होता है कि जब घात के घाते घात होती है तो क्या होता है इसका गुणा हो जाता है। जब भी क्या होता है घात के ऊपर भी घात होती है तो ये क्या होता है गुणा हो जाता है। तो इसको क्या हम लिख सकते हैं 2 की पावर 30, क्या हो सकता है 2 के पावर 30 गुणे। इसी प्रकार इसमें देखें तो क्या हो जाएगा 3 के पावर क्या हो जाएगा 14 और फिर गुणे क्या हो जाएगा 7 के पावर 8, फिर गुणे क्या हो जाएगा 7 के पावर 8। तब पूछ रहा है कुल अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, तो कुल अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने क्या हो जाएगा 30 प्लस 14 और प्लस क्या हो जाएगा 8। 30 प्लस 14 प्लस 8, इसको हम लोग जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 30 प्लस 14 और प्लस 8 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ेंगे तो कितना होगा 44 और प्लस 8। अब यहाँ पे 8 44 8 करेंगे तो कितना हो जाएगा 52, यानी इसके पूरे अभाज्य गुणनखंड कितने होंगे 52, यानी इसके पूरे अभाज्य गुणनखंड कितने हो जाएंगे 52, यानी इसके सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3। इसके सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3 52। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3 52। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की जल्दीबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन को हम लोग ध्यान से देखेंगे। तो यहाँ पे जो 8 है तो इसको क्या करेंगे कि ये कितने गुणनखंड हो सकते हैं उसको क्या करेंगे गुणनखंड के रूप में तोड़ के इसको क्या करेंगे इसके जो यहाँ पे बार होते हैं उसको हम लोग आपस में क्या जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा इसके सभी गुणनखंड आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अब इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर 37 में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 37 में देखेंगे क्या पूछा है 252 के अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। क्या करना है कि 252 जो दिया हुआ है इसके अभाज्य गुणनखंड को क्या करना है गुणनखंड के रूप में लिखना है। तो इसमें क्या करेंगे पहले इसका गुणनखंड निकालेंगे। तो क्या करेंगे 252 के अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए क्या करेंगे इसका गुणनखंड निकालेंगे। पहले इसको 2 से डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा 1, फिर उसके बाद देखेंगे तो क्या आ जाएगा 2, फिर 6 दूनी क्या हो जाएगा 12, फिर 2 से करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 6 दूनी 12 और यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा 3 दूनी 6 यानी 63। फिर इसको देखेंगे 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 3 से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 3 दूनी 6 और क्या हो जाएगा 21। फिर 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे देखेंगे तो 7 तरीके क्या होता है 21, क्या होता है 21। यानी इसके गुणनखंडों का गुणनखंड क्या आ जाएगा 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 3 और गुणे क्या आ जाएगा 7। यानी इसका आंसर क्या आ जाएगा 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 7। तो इस प्रकार का आंसर किसमें दिया हुआ है तो देखेंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट 2 गुणे 2 3 गुणे 3 और गुणे क्या हो जाएगा 7। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन।
सेम अगला क्वेश्चन भी इसी प्रकार से दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन भी सेम इसी प्रकार से दिया हुआ है। तो इसको देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि संख्या यहाँ पे दिया हुआ है 266805। क्या दिया हुआ है? 266805 का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? यहाँ पे क्या दिया हुआ है? 266805 का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? तो इसका भी अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए सेम क्या करेंगे, उसी प्रकार से इसका भी अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो इसका अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए क्या करेंगे? 26 फिर क्या दिया हुआ? 6805। 266805 इसमें देखेंगे, पहले इसको क्या करेंगे? 3 से डिवाइड करेंगे। 3 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे 3 से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कितना आ जाएगा। यहाँ पे देखेंगे 7 तरीके 8 तरीके क्या होता है? 24। 8 तरीके क्या होता है? 24। फिर इसी प्रकार आगे देखेंगे तो क्या हो जाएगा? यहाँ पे 8। फिर आगे इसी प्रकार इसको देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? 9। फिर क्या हो जाएगा? 3। और फिर क्या हो जाएगा? 5। फिर इसी प्रकार से आगे फिर इसको 3 से डिवाइड करेंगे। फिर इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? यहाँ पे देखेंगे तो 3 दूनी क्या होता है? 6। 3 दूनी क्या होता है? 6। इसी प्रकार देखेंगे आगे तो 9 दूनी क्या होता है? 18। फिर इसी प्रकार आगे देखेंगे तो क्या हो जाएगा? 6 दूनी 36 क्या हो जाएगा? 18। फिर आगे देखेंगे क्या होगा? 4 तिहाई 12। और फिर आगे इसी प्रकार से करेंगे तो देखेंगे क्या हो जाएगा? 5 तिहाई 15। क्या हो जाएगा? 5 तिहाई 15। फिर आगे अब इसको देखेंगे तो ये 3 से विभाजित नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे 5 4 9 और 5 4 9 9 9 18 6। तो यहाँ पे देखेंगे इसको 3 से विभाजित नहीं होगा, तो इसको क्या करेंगे? 5 से विभाजित करेंगे। अब इसको क्या करेंगे? 5 से विभाजित करेंगे तो कितना आ जाएगा? 5 से विभाजित करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो कितना हो जाएगा? 5। फिर क्या आ जाएगा? 9। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा? 2 और 9। फिर इसके बाद देखेंगे इसको किससे डिवाइड करेंगे? फिर 7 से इसको विभाजित करेंगे। 7 से करेंगे तो कितना आ जाएगा? 8 4 और फिर क्या हो जाएगा? 7। फिर इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा? 100। यहाँ पे 1 2 1। फिर इसको क्या करेंगे? 11 से करेंगे तो कितना आ जाएगा? 11। और फिर 11 से करेंगे तो कितना आ जाएगा? 1। तो इस प्रकार से इसका गुणनखंड क्या आ गया? इस प्रकार से इसका गुणनखंड क्या आ गया? 3 गुणे 3 गुणे 5 गुणे 7 गुणे 7 और फिर गुणे क्या आ गया? 11 और गुणे क्या आ गया? 11। इस प्रकार से इसका गुणनखंड कितना आ गया? तो इस प्रकार से इसका अगर इस प्रकार से देखें तो इसका गुणनखंड कितना आ गया? इस प्रकार से देखेंगे तो इसका गुणनखंड कितना आ गया? 3 गुणे 3 गुणे 5 गुणे 7 गुणे 7 गुणे 11 गुणे 12। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? 3 का यहाँ पे इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? 3 का स्क्वायर गुणे 5 गुणे 7 का स्क्वायर गुणे 11 का स्क्वायर। तो इस प्रकार से इसका आंसर क्या हो जाएगा? 3 का स्क्वायर गुणे 5 गुणे 7 का स्क्वायर गुणे 11 का स्क्वायर। तो इस प्रकार का आंसर देखेंगे कौन सा दिया हुआ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अब इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर 39 में जो दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 39 देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 39 में सेम इसी प्रकार से दिया हुआ कि 2 के पावर 9 गुणे 3 के पावर 5 गुणे 5 के पावर 4 गुणे 7 के पावर 6 के कितने गुण विषम संख्याएं हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि जो ये संख्याएं दी हुई है तो यहाँ पे देखेंगे कितने गुण पूछा है कि विषम संख्याएं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या करते हैं कि जैसे यहाँ पे देखेंगे तो इसमें कितनी विषम संख्याएं हैं, तो इसमें देखेंगे कितनी विषम संख्या 1 2 3। इसमें विषम संख्या कौन कौन सी है, तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे 2 के पावर ये तो 2 सम संख्या है, 2 के घाते कुछ भी हो हमेशा संख्याएं क्या होंगी? सम आएंगी। तो यहाँ पे देखें 3 के पावर 5 क्या है? विषम संख्या है, गुणे 5 के पावर 4 क्या है? विषम संख्या है। इसी प्रकार 7 के पावर 6 क्या है? विषम संख्या है। अब पूछ रहा है इसका गुण विषम क्या होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम पीछे भी इस प्रकार के क्वेश्चन पढ़े थे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में जब इसका गुणनफल योग हमें निकालना रहे, पूरी संख्याएं निकालना रहे, तो जो घाते दी रहती हैं वो प्लस क्या कर लेते हैं? 1। तो क्या हो जाएगा? 5 + 1 फिर क्या हो जाएगा? गुणे 5 + 1 फिर गुणे। इसी प्रकार क्या हो जाएगा? 4 + 1 गुणे। इसी प्रकार देखेंगे तो क्या हो जाएगा? गुणे 6 + 1। इसी प्रकार क्या हो जाएगा? 6 + 1। एक इस प्रकार के देखेंगे संख्याओं में जब भी पूछे तो हम लोग इसमें क्या करते हैं कि जब भी इसका गुणनफल सभी संख्याएं पूछे तो इस प्रकार में क्या करते हैं कि जो इसकी घाते दी रहती है उसमें क्या कर सकते हैं? +1 कर देते हैं। फिर इसी प्रकार से जो घाते दी रहती है उसमें +1 कर देते हैं। फिर जो घाते दी रहती है उसका +1 करके इन संख्याओं का क्या कर देते हैं? गुणा कर देते हैं। तो इस प्रकार से देखेंगे 5 + 1 क्या हो जाएगा? 6 गुणे। इसी प्रकार 4 1 क्या हो जाएगा? 5। अब फिर इसी प्रकार से क्या हो जाएगा? 6 7 6 क्या हो जाएगा? 7। अब यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा? 6 × 5 = 30
और गुणे क्या हो जाएगा 7, 6 पच्चे 30 गुणे क्या हो जाएगा 7, यहाँ पे 0 और 7 त्रिक क्या होता है 21, यानी इसका सही आंसर क्या हो गया 210, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 210, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन थर्ड क्या हो जाएगा 210। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को हम लोग ध्यान से देखेंगे तो क्वेश्चन क्या होंगे कि थोड़े से डाउटफुल होते हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या होते हैं बहुत आसान होते हैं। तो इसको हम लोग क्या करेंगे बारीकियों से देखेंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग क्या करेंगे कि डायरेक्ट क्या होता है जो इसकी विषम संख्याओं के पावर घात दी रहती है उसमें +1 करके क्या कर सकते हैं आपस में गुणा कर देंगे, तो जो उसकी वैल्यू आएगी वही उसकी क्या हो जाती है विषम गुणन, कितने गुणन यानी पूरे गुणनखंड उसके क्या हो जाते हैं पता चल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अब आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 40। इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर 40 दिया हुआ है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो एक पूर्ण वर्ग है और जिसके गुणनखंड में क्या आ सकता है 36 75 आता है, जिसके गुणनखंड में क्या आता है 36 75 आता है। तो इस प्रकार इसमें क्या करना है कि एक पूर्ण वर्ग संख्या भी ज्ञात करनी है और उसके गुणनखंड में क्या आना चाहिए 36 75 आना चाहिए। तो इस प्रकार से इसमें क्या करेंगे, इस प्रकार से इसको देखेंगे तो क्या करेंगे जो ये संख्या दी हुई है, अब यहाँ पे जो संख्या दी हुई है इसमें क्या दिया हुआ है 36 75, पहले इसी का हम लोग क्या करेंगे गुणनखंड निकाल लेंगे। 36 जो 75 दिया हुआ है इसी का हम लोग क्या करेंगे गुणनखंड निकाल लेंगे। तो इसको देखेंगे सबसे पहले क्या करेंगे 5, यहाँ पे देखेंगे 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 3 एकम 3, अब यहाँ पे क्या हो गया 3 दूनी 6, फिर यहाँ पे क्या हो गया 3 दूनी 6, अब यहाँ पे देखेंगे 5 3 क्या हो जाएगा 15, 5 3 क्या हो जाएगा 15। फिर इसी प्रकार इसको देखेंगे तो अब यहाँ पे देखेंगे ये संख्या क्या होगा 5 2 7, 7 1 8, 8 2 10 हो जाएगा। तो यानी 3 से डिवाइड नहीं होगा, तब यहाँ पे इसको क्या करेंगे 5 से डिवाइड करेंगे तो देखेंगे क्या हो जाएगा 5 दूनी क्या होता है 10, 5 दूनी क्या होता है 10, फिर देखेंगे तो 5 चौका 20 और फिर क्या होता है 5 25, फिर इसको 5 से डिवाइड करके देखेंगे, 5 से इसको डिवाइड करके देखेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे इसको डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी 5 चौका क्या होता है 20, अब 5 नवा क्या होता है 45, यानी क्या होता है 45, यानी 7 से इसको डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 7 7 49, फिर इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 7 एकम 7, 7 एकम क्या हो गया 7। अब यहाँ पे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए सभी संख्याओं का क्या होना चाहिए वर्ग के रूप में कम से कम दोनों ऐसी संख्या आनी चाहिए जो 2 2 बार क्या हो गुणा हो। तो इसको पूर्ण वर्ग बनाने के लिए यहाँ पे देखेंगे क्या गया 3 गुणे 5 गुणे 5 गुणे 7 गुणे 7। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे यदि हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे 7 गुणे 7 ये क्या है वर्ग है, इसी प्रकार 5 गुणे 5 वर्ग है, लेकिन यहाँ पे 3 गुणे 3 क्या है वर्ग नहीं है। तो इसे वर्ग बनाने के लिए क्या करेंगे इसमें कम से कम क्या करना पड़ेगा 3 का गुणा करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से यदि 3 का गुणा करने पर जो वैल्यू प्राप्त होगी वही क्या होगा इस संख्या का क्या हो जाएगा ऐसा गुणनखंड हो जाएगा जो वर्ग भी होगा उसके गुणनखंड में क्या होगा 36 75 भी आएगा। तो इस प्रकार से इसमें देखें तो क्या हो गया जो 36 75 है 36 75 इसमें क्या करेंगे 3 का गुणा कर देंगे, 36 75 में 3 का गुणा करेंगे 5 3 क्या हो जाएगा 15, 5 3 क्या होता है 15 और 7 त्रिक क्या होता है 5 3 15 और 7 त्रिक क्या हो जाएगा 21, एक क्या हो जाएगा 22, 21 एक क्या हो जाएगा 22। ऐसे यहाँ से देखेंगे यहाँ पे 6 3 18 2 20 और फिर यहाँ पे 3 त्रिक 9 और 9 2 क्या हो जाएगा 11, यानी इसका आंसर क्या आ जाएगा 11 0 25, 11 0 25, यानी इसका आंसर क्या आ जाएगा 11 0 25, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि या तो हम लोग क्या करें कि इसका यहाँ पे हमें किसी तरीके से कुछ भी पता नहीं चल सकता, इसलिए इसका क्या कर सकते हैं गुणनखंड निकाल सकते हैं और देखेंगे किन संख्याओं का इसमें क्या हो रहा है कि पेयर नहीं बन रहा है। जिन संख्याओं का पेयर नहीं बनता है उन संख्या से इसमें गुणा कर देंगे तो जो वैल्यू इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 11 0 25। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे आगे सेम इसी प्रकार से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 41 जो दिया हुआ है कह रहा है कि सबसे छोटी से छोटी प्राकृतिक संख्या जिसमें 216 को गुणा किया जाए ताकि गुणनफल के गुणनखंडों की संख्या क्या होनी चाहिए विषम हो, यानी गुणनखंडों की संख्या क्या हो विषम होती। इस प्रकार से 216 का यदि हम लोग निकालेंगे सेम इसी प्रकार से 216 का हम लोग गुणनखंड निकालेंगे तो यहाँ पे देखेंगे क्या हो जाएगा 216 का निकालेंगे तो इसको 2 से डिवाइड करेंगे क्या हो जाएगा 2 कम 2 और फिर 0 8 दूनी 16 क्या हो जाएगा 8 दूनी 16 क्या हो गया 108, फिर 2 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 54, फिर इसी प्रकार 2 से करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 2 दूनी 4 और यहाँ पे क्या हो गया 7 दूनी 14, क्या आ गया 2 से करेंगे तो क्या आ जाएगा 27 आ गया 27 दूना क्या होता है 54, फिर इसी प्रकार से आगे इसको करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आगे करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 9 3 27, फिर इसी प्रकार से आगे इसको करें
फिर इसी प्रकार से आगे करेंगे 3 तरीके क्या हो जाएगा 9। अब फिर इसी प्रकार आगे करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 1। तो यानी इसका गुणनखंड क्या आ गया, इसका गुणनखंड आ गया क्या 2 गुणे 2 गुणे 2, फिर क्या आ गया 3 गुणे 3 गुणे क्या आ गया 3। इस प्रकार से इसका गुणनखंड क्या आ गया 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 3। इस प्रकार से इसका गुणनखंड हमें प्राप्त हो गया कि यहाँ पे देखेंगे 2 गुणे 2 गुणे 2 और फिर क्या हो गया 3 गुणे 3 गुणे 3। तो किसी भी संख्या को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या होना चाहिए कि जो संख्याएं होती हैं वो क्या होनी चाहिए डबल डिजिट में होनी चाहिए। यहाँ पे जैसे 2 गुणे 2 एक वर्ग बन जाएगा, 2 गुणे 2 एक तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। फिर इसी प्रकार से यहाँ पे 3 गुणे 3 भी एक वर्ग बन जाएगा। लेकिन इसे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए यहाँ पे क्या करना पड़ेगा 2 से गुणा करना पड़ेगा और फिर क्या करना पड़ेगा यहाँ पे एक क्या करना पड़ेगा 2 से गुणा करना पड़ेगा, फिर क्या करना पड़ेगा 3 से गुणा करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से ये जो 216 है 216 इसे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कम से कम किससे गुणा करना पड़ेगा 6 से गुणा करने पड़ेगा। तो ये संख्या क्या हो जाएंगी पूर्ण वर्ग क्या हो जाएगा पूर्ण क्या हो जाएंगी पूर्ण वर्ग गुणनखंड हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी पूर्ण वर्ग गुणनखंड हो जाएंगी। यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकंड 6 से गुणा करना पड़ेगा। किससे गुणा करना पड़ेगा 6 से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे संख्या 2 है तो यहाँ पे इसका गुणनखंड बनाने के लिए इसमें 2 से गुणा करना पड़ेगा, यहाँ पे करने के लिए 3 से गुणा करना पड़ेगा, तब ये जाके क्या होंगी पूर्ण वर्ग के रूप में होंगी। तो यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 6। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन। अब इसमें देखेंगे क्वेश्चन नंबर 42 जो दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 42 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सी संख्या गुणनखंडों की विषम सम संख्या है। क्या गुणनखंडों की संख्या सम है। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है जैसे यहाँ पे निम्नलिखित में से जो ऑप्शन है इसमें कौन से गुणनखंड क्या है सम है। तो कभी भी जब सम गुणनखंड होता है क्या दो विषम संख्याओं का आपस में गुणा करने पर क्या होता है सम संख्या आती है। दो विषम संख्याओं का क्या कर सकते हैं आपस में जब गुणा करते हैं जैसे 3 तरीके। यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई संख्या क्या होती है पूर्ण वर्ग होती है तो उसके गुणनखंडों की संख्या क्या होती है विषम संख्या होती है। जब भी कोई संख्या क्या होती है पूर्ण वर्ग होती है तो उसके गुणनखंडों की संख्या क्या होती है विषम होती है। तो इस प्रकार से इसमें देखेंगे कि दिया हुआ है 169, फिर इसी प्रकार 3600 दिया हुआ है 36,000 दिया हुआ है, फिर 28,900 और फिर क्या दिया हुआ है 62,500 दिया हुआ है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि जिसके गुणनखंडों की संख्या विषम आएगी वो संख्या क्या होती है पूर्ण वर्ग होती है। लेकिन जिनके गुणनखंडों की संख्या विषम नहीं आती है वो क्या होती है कि गुणनखंडों की संख्या जिसकी सम आती है वो क्या होता है पूर्ण वर्ग नहीं होता है। तो इसमें हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर क्या दिया हुआ 169 जो दिया हुआ है तो सभी ऑप्शनों को हम लोग क्या करेंगे ट्राई करेंगे पारी पारा। तो इसमें देखेंगे पहले इसमें देख लेंगे 36 जो दिया हुआ है इसको पहले देखेंगे 36 जो दिया हुआ है इसको क्या करेंगे इसका निकालेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे 2 से इसको डिवाइड करेंगे क्या हो जाएगा 18 दूना 36 क्या हो गया 0 0। फिर इसको 2 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 9 दूनी 18 यानी 0 0। फिर इसको करेंगे 3 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 3 0 0 0। फिर इसको 3 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 1000 क्या हो गया 1000। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इसको फिर करेंगे तो 10 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 100। फिर 10 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 10 और फिर 10 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 1 क्या हो जाएगा 1। यानी यहाँ पे देखें तो इसकी गुणनखंडों की संख्या क्या आ गई 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 3, फिर गुणे क्या आ गई 10 गुणे 10 और गुणे क्या आ गई 10। तो यहाँ से इस प्रकार से देखेंगे इस प्रकार से यहाँ पे देखेंगे तो इसके गुणनखंडों की संख्या 1 2 3 4 5 6 7 यानी इसके गुणनखंडों की संख्या देखें तो यहाँ पे एक पेयर बन रहा है, यहाँ पे एक पेयर बन रहा है, यहाँ पे एक बन रहा है। लेकिन यहाँ पे किसी भी प्रकार से यदि इसको गुणनखंड के रूप में ये से पूर्ण वर्ग बनाना रहेगा तो इसमें क्या करना पड़ेगा 10 से गुणा करना पड़ेगा। यानी इसका सही आंसर तब क्या हो जाएगा यानी ऑप्शन सेकेंड। यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड। तो यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड। क्योंकि जैसे जो भी क्या होते हैं पूर्ण वर्ग होते हैं जो पूर्ण वर्ग होते हैं उसके गुणनखंडों की संख्या हमेशा क्या होती है विषम होती है। जो पूर्ण वर्ग होते हैं उनके गुणनखंडों की संख्या हमेशा क्या होती है विषम होती है। इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड। आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसमें दिया हुआ क्वेश्चन नंबर 43 देखेंगे। मान लीजिए कि यक्स बराबर इतना है तो निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या यक्स का गुणनखंड नहीं है। यानी क्वेश्चन कह रहा है कि यक्स बराबर इतना है तो निम्न में से कौन सी अभाज्य संख्या यक्स का गुणनखंड नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है
तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे जो दिया हुआ है यहाँ पे देख लेंगे नीचे, तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे यक्स बराबर क्या हो जाएगा, यक्स बराबर क्या हो जाएगा 55 की पावर 100, फिर प्लस, फिर क्या हो जाएगा 55 की पावर 101 प्लस 55 की पावर क्या हो जाएगा 102। अब इसमें क्या करेंगे 55 की पावर 100 क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। 55 की पावर 100 जो दिया हुआ है इसको क्या कर लेंगे, 55 की पावर 100 को क्या करेंगे कॉमन लेंगे। क्या हो जाएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा 1 प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा 55, अब प्लस यहाँ क्या हो जाएगा 55 का स्क्वायर, क्या हो जाएगा 55 का स्क्वायर। अब इसको देखें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 55 की पावर 55 पे क्या हो गया 100। अब फिर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इसको ऐड करेंगे क्या हो जाएगा 56 प्लस, अब यहाँ 55 का स्क्वायर निकालेंगे तो 55 का स्क्वायर कितना होता है, तो 55 का स्क्वायर होता है 30 25, 55 का स्क्वायर कितना होता है 30 25। अब यहाँ पे आगे देखेंगे 55 की पावर 100, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको ऐड करेंगे क्या हो जाएगा 6 5 11, 6 5 क्या हो जाएगा 11, अब 5 2 7 क्या हो जाएगा 8 0 30, यानी यहाँ पे कितना आ गया 55 के पावर 100 गुणे क्या हो गया 30 81। तो इसमें कर रहा है कि कौन सी अभाज्य संख्या यक्स का गुणनखंड नहीं है, तो इसमें देखेंगे कौन सी अभाज्य संख्या यक्स का गुणनखंड नहीं है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि इस जो ऑप्शन दिया हुआ है इससे क्या करेंगे, ये जो गुणनखंड प्राप्त होगा इसमें क्या करेंगे भाग देंगे, और इसमें देखेंगे कि कौन सी ऐसी संख्या है जिसमें इस संख्याओं पे क्या हो रहा है भाग नहीं जा रहा है। तो इसमें देखेंगे 55 जो दिया हुआ 55 में 11 से भाग देंगे तो इसमें भाग क्या हो जाएगा चली आएगी, 55 से 11 में भाग देंगे तो क्या हो जाएगा भाग चली जाएगी। इसी प्रकार 3 से भाग करके देखेंगे तो 381 में, तो 3 से भी 381 क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे क्या हो जाएगा 8 1 9 और 9 3 12, यानी क्या हो जाएगा ये भी 3 से क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे आगे क्या दिया हुआ है 79 से भी इसमें भाग देंगे तो ये भी क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा। 79 से जब 30 81 में भाग देंगे तो ये भी डिवाइड हो जाएगा, लेकिन 71 से इसमें भाग देंगे तो ना ही 55 डिवाइड होगा ना 381 डिवाइड होगा। तो यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 71 जो है किसी भी संख्या का क्या इसमें है यक्स का गुणनखंड नहीं, इसमें क्या 55 भी किसी भी तरह से किसी भी संख्या का गुणनखंड नहीं है, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन। अब इसमें देखेंगे अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 44 जो दिया हुआ है इसको देखेंगे। निम्नलिखित संख्याओं के समूह में दो अभाज्य संख्याओं को गुणा करके सभी संख्याएं प्राप्त की गई है 6 35 143 323। इस प्रकार उपयोग की गई सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं में क्या अंतर है, सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्याओं में क्या अंतर है। तो यहाँ पे यदि हम लोग देखें तो यहाँ पे क्या है 6 है, फिर यहाँ पे क्या है 35 है, फिर यहाँ पे क्या है 143 है, और फिर के यहाँ पे क्या है 323 है, क्या है 323 है। तो इसमें यदि हम लोग देखें तो 6 क्या है 3 दूनी 6, 3 गुणे 2 क्या है 6 है। इसी प्रकार अगर 35 देखें तो 7 पचे क्या होता है 35, 7 पचे क्या होता है 35। सेम इसी प्रकार से यहाँ पे देखें 143 को इसी प्रकार से देखें तो किन दो संख्याओं का गुणा है, तो 143 को दो संख्याओं का गुणा करके देखें तो 11 गुणे 13 करेंगे तो क्या आ जाएगा 143, 11 गुणे 13 करेंगे तो क्या आ जाएगा 43, 11 गुणे 13 करने पर क्या आ जाएगा 143। इसी प्रकार 17 गुणे 19 करने पर क्या आ जाएगा 100, यहाँ पे 323, 17 गुणे 19 करेंगे तो 323। तो यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे छोटी संख्या में, यहाँ पे क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं के समूह में से दो अभाज्य संख्याओं को गुणा करके सभी संख्याएं क्या की गई है प्राप्त की गई हैं, जो क्या है 6 है 35 143 और 323 है। इस प्रकार उपयोग की गई सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं में क्या अंतर है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी संख्या क्या है 19 है और सबसे छोटी संख्या क्या है 2 है, तो 19 माइनस 2 करेंगे क्या आ जाएगा 17 आ जाएगा, 19 माइनस 2 करेंगे तो क्या आ जाएगा 17 आ जाएगा। तो यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड 17। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड 17। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखेंगे तो
यहाँ पे इसका आंसर कितना आ गया 17। तो आज की क्लास यही तक। कल की क्लास में हम लोग टाइप 4 इसमें क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। यदि सेशन अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। अगर यदि पढ़ाने में किसी भी प्रकार की यदि त्रुटियां रह जा रही हैं, जैसे पीपीटी से संबंधित या लैंग्वेज से संबंधित या किसी भी तरीके के, तो आप अपनी राय को कमेंट सेशन में क्या कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं, जिसको हम आगे चल के और क्या करेंगे, बेहतर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप लोग वीडियो को पूरा से पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, जिससे हम क्या करें और अच्छे से अच्छे कंटेंट ला सकें। धन्यवाद।